एक बार एक घने पेड़ में कोयल, गौरैया और मक्खी आपस में खेल रहे थे। खेलते खेलते ही पेड़ में एक घोंसला बनाने लगे। एक जंगली हाथी हर रोज किसी न किसी पेड़ की टहनी तोड़ा करता था। एक दिन जंगली हाथी ने फिर एक पेड़ की टहनी तोड़ दी, जिसमें गौरैया और कोयल का बना हुआ घोंसला और उसमें रखे हुए अंडे भी टूट गए। गौरैया और कोयल जोर जोर से रोने लगी। तभी मक्खी बोली, अरे तुम रोना बंद करो, मैं कबीरा भाई को बुला लाती हूँ, वो सबकी मदद करते हैं। इतना कहकर मक्खी कबीरा को बुलाने चली जाती है और कबीरा को सारी बात बताने लगती है। एक जंगली हाथी ने गौरैया और कोयल के अंडे तोड़ दिए और हमारा बना हुआ घर भी तोड़ दिया। अब हम कहाँ रहेंगे? कितनी मेहनत से हमने घोंसला बनाया था, वो भी उस जंगली हाथी ने तोड़ दिया। कबीरा और मोमो ने मक्खी की सारी बात सुनी और उसके साथ चल दिए। जंगली हाथी को सबक सिखाने के लिए कबीरा ने प्लान बनाया और बोला, दिन के समय हाथी तालाब किनारे जाए तो बताना। हाथी तालाब किनारे पहुंच ही रहा था, तभी कबीरा और मोमो ने जंगली हाथी पर एक बड़ा जाल फेंका और उसे बांध दिया। जंगली हाथी जोर जोर से आवाजें करने लगा और सभी से अपनी गलती की माफी मांगने लगा। मैं किसी भी पेड़ की टहनी नहीं तोड़ूंगा और ना किसी पक्षी को परेशान करूंगा। कबीरा ने हाथी को जाल से बाहर निकाल दिया। सभी ने कबीरा का धन्यवाद किया और हंसी खुशी रहने के लिए घोंसला बनाने लगे।